गुड इवनिंग गाइस, हरे कृष्णा। और यहाँ पर है एडवांस न्यू जनरेशन क्रेटा, और यहाँ पर ये श्रेष्ठ की कार है। श्रेष्ठ आपके 70 से 80 हज़ार किलोमीटर ड्राइविंग हो गए, आपको कैसा लग रहा है? बहुत ही अच्छी फीलिंग आ रही है गाइस। और मैं भी अभी ड्राइविंग क्लासेस लगा के ये मतलब गाड़ी सीखने वाला हूँ। और यहाँ पर मौजूद है सोनू, हमारे दोस्त।